राधे राधे दोस्तों, आज हम बात करेंगे डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनेरामाइन मैलेट सिरप के बारे में। इसमें मौजूद डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड सूखी खांसी को कम कर देता है और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट एलर्जी, छींक, नाक बहना और आंखों से पानी जैसी समस्याओं को दूर कर देता है। ध्यान रखें कि ये सिरप नींद ला सकता है, इसलिए ड्राइव के टाइम मशीनरी चालान अवॉइड करें। बच्चों को देने से पहले डॉक्टर की सलाह लें। इसकी MRP है 104 रुपये। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।